गुड़िया एक छोटी लेकिन बहुत ही चालाक बिल्ली थी। उसकी सबसे बड़ी दुश्मन थी मालिक की अलार्म घड़ी। हर सुबह वो घड़ी जोर से बजती और उसकी नींद खराब कर देती। गुड़िया ने सोचा, अब बहुत हुआ, इसे सबक सिखाना पड़ेगा। अगली सुबह जैसे ही घड़ी ने ट्रिंग ट्रिंग किया, गुड़िया ने छलांग मारी, घड़ी पर पंजा मारा और उसे पलंग के नीचे धकेल दिया। मालिक नींद में करवट लेकर बोले, आज तो अलार्म नहीं बजा, क्या छुट्टी है? और दोबारा सो गए। गुड़िया खिड़की पर बैठी सूरज की धूप सेंकते हुए मुस्कुराई, अब मैं चैन से सो सकूंगी।